الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود وقال عز وجل واوفوا بعهد الله اذا عاهدتم وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان احق الشروط ما استحللتم به الفروج وقال عليه الصلاه والسلام والمسلمون على شروطهم قال المصنف رحمه الله والوفاء والنزاهه عن كل ما حرم الله وحسن الجوار ومساعده ذوي الحاجه حسب الطاقه وغير ذلك من الاخلاق التي دل الكتاب او السنه على مشروعيتها انتهى كلامه رحمه الله تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے دین اسلام کو پسند کیا اور اس کو دنیا میں نازل کیا اور لوگوں کی ہدایت کے لیے آسمان سے اپنے کلام مجید قرآن مجید کا نزول فرمایا اور اس کو سمجھانے کے لیے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت فرمائی تاکہ بندوں پر حجت قائم ہو جائے کل قیامت کے دن کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہمارے پاس کوئی ڈرانے والے نہیں آئے تھے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اس کے بعد درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے سچ کہا امانت داری کی وعدہ پورا کیا اپنی زندگی میں بہادری دکھائی اور بڑے کرم والے تھے اور وفادار تھے غریبوں کی محتاجوں کی مدد کرنے والے اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے والے اور پڑوسی رشتہ داروں کا خیال کرنے والے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس حمد و صلاة بر نبی علیہ الصلاة والسلام کے بعد آج 11 رمضان المبارک 1436 ہجری مسجد عباد الرحمن گولکنڈہ حیدرآباد میں الدروس المهمہ لعامۃ الامہ جس کا اردو ترجمہ اہم دینی اسباق ہے اس کتاب کی تشریح آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے ہم نے جو ہے
झूठ की मदिम्मत पर एक हदीस सुनाई थी। जी उठिए बेटे, क्या हदीस है? झूठ बोले तो जन्नत में जाते हैं, जहन्नम में जाते हैं, हदीस है ये। अच्छा अच्छा, वो खुलासा पेश कर हदीस का, हदीस पूरी क्या है? ऐसा झूठ बोले तो जन्नत में जाते नहीं, झूठ बोलने से क्या होता? झूठ किस तरफ लेके जाती इंसान? नहीं ऐसे नहीं है अल्फाज हदीस में, एक चीज की तरफ लेके जाती, वो चीज जहन्नम में लेके जाती, गुनाहों की तरफ। झूठ से गुनाह होते, हालांकि झूठ खुद एक गुनाह है, लेकिन झूठ जो है और गुनाहों की रहनुमाई करती है और गुनाह इंसान को जन्म मिल जाता है। जवाब सही है, आइए, लेकिन किताब इंग्लिश में नहीं है, उर्दू में आइए लीजिए। जो लोग इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि उर्दू सीख लीजिए, बहुत आसान। आपके घर में क्या बोलते हैं? अम्मी अब्बा, भाई बहने, भैया भाभी, सब घर में लैंग्वेज कौन सी यूज होती है? उर्दू। और कुरान पढ़ना आता है? आता है। उर्दू सीखना आसान, क्योंकि उर्दू में इस्लामिक लिटरेचर ज्यादा है, और जिनको उर्दू और इंग्लिश आती है या जिनको दोनों भी नहीं आती है, तेलुगु आती है, कोई भी जबान, अरबी सब सीखें, मुश्किल नहीं है अरबी जबान सीखना। यहाँ उलमा मौजूद हैं, ठीक है, शहर में, उनसे आप राबता कीजिए, उनसे अरबी ग्रामर सीखिए, कोई मुश्किल जबान नहीं, अरबी सीखना चाहिए ताकि हम कुरान जो सुन रहे हैं तरावी की नमाजों में, हमें वो समझ में आए। अल्लाह ताला हम सबको जबान की अहमियत को मद्देनजर रखते हुए उसको सीखने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। कल बात रुकी थी करम पर, नबी अलैहिस्सलाम के बारे में अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया कि नबी सल्लम लोगों में सबसे ज्यादा करम वाले, मेहमान नवाज, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले थे। इस सिलसिले में जो हदीस पढ़ी गई और वो मेहमान नवाजी के मुतालिक भी जो हदीस थी वो भी पढ़ी गई। आगे जिक्र करते हुए, सिलसिला जारी रखते हुए, मुसनफ़ रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, इस्लामी अखलाक में एक ये भी है कि इंसान अहदो पैमान की वफा बजा लाए या वफा करे, वफादारी जिसको बोलते हैं, क्या है? वफादारी, यानी वादा करे तो पूरा करे, अहद करे तो पूरा करे, जबान दे तो उसकी लाज रख ले। अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु औफू बिल उकूद, ए ईमान वालो, जो अहद पैमान करते हो उसको पूरा करो। वह औफू बि अहदिल्लाह, ये भी हदीस इसकी दलील है। और नबी अलैहिस्सलाम ने मुनाफिक की जो निशानियां अलामतें जिक्र की हैं उनमें एक अलामत ये भी है, वह इदा अहद गदर या वह इदा वाद अखलफ, जब वो अहद पैमान करता है तो धोखा देता है या वादा करता है तो उसकी खिलाफ वर्जी करता है। तो ये भी जो है मुनाफिक की निशानियों में से है। तो इसका मतलब मुसलमान के अखलाक क्या होने चाहिए? कि वो अपनी अहदो पैमान की लाज रखे, उसकी हिफाजत करे, जबान दे किसी को तो उसकी हिफाजत करे, या वादा करे तो उसको जरूर पूरा करे। इसी तरीके से वह नज़ाहतु अन कुल्ल मा हर्रम अल्लाह, कहते हैं मुसनफ रहमतुल्लाह अलैह आगे, इस्लामी अखलाक में एक चीज ये भी है कि हर वो चीज जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हराम किया है उनसे अपने आप को बचाना। से अकल हराम है, हराम खाना, हराम पीना, हराम तरीके से पैसा कमाना, ये इन सब चीजों से अपनी जिंदगी को क्या करे? पाक करे। क्या करे? पाक करे। ये भी इस्लामी अखलाक में से अल्लाह ने फरमाया, बल्कि हदीस में वो आयत का जिक्र है। जो हदीस क्या है, बड़ी प्यारी हदीस है, मुस्लिम शरीफ की जरूर सुनी है, अगर अगरचे सुनी हुई होगी लेकिन दोबारा सुनने से फायदा होगा इंशाल्लाह। عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله طيب لا يقبل الا طيبا وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين فقال تعالى يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله ان كنتم اياه تعبدون ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك رواه مسلم صحيح مسلم کی حدیث ہے ابو ہریرہ جن کا نام کیا ہے عبد الرحمن ابا کا نام عبد الرحمن بن
हाँ? बहुत अच्छे, अब्दुल रहमान बिन सखर दौसी रदी अल्लाह अब रदी अल्लाह जिनका नाम अब्दुल रहमान बिन सखर दौसी कबीले दोस्त से उनका ताल्लुक था, जो जहरान कबीला भी उसी का है, जहरानी जो देखते हैं आप वो वहां ममलका में अरबस्तान में सऊदी अरब में बिलखसूस, तो अल्लाह के सऊदी अरब बोला वहां है ना उलमा। चलिए, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया बेशक अल्लाह ताला पाक है और पाक चीज को ही कबूल करता है, और यकीनन अल्लाह तबारक व ताला ने मोमिनों को उसी चीज का हुक्म दिया जिस चीज का हुक्म अल्लाह ने अपने पैगंबरों को दिया। क्या अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहर रुसुल, आयत का तर्जमा ऐ पैगंबरों हलाल चीजें खाओ और नेक अमल करो, और अल्लाह ने यही बात या इसी का हुक्म ईमान वालों को भी दिया या अय्युहल लदीन आमनू कुलू मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम, ए ईमान वालों हमने जो तुम्हें पाक और हलाल चीजें दी हैं बतौर रोजी रिस्क उसको खाओ, वश्कुरू लिल्लाह और अल्लाह का शुक्र अदा करो, इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून अगर तुम अल्लाह की इबादत करते हो। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस सुन रहे हैं ना, फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक आदमी का जिक्र किया जो बड़े लंबे सफर पर निकलता है, बाल परागंदा है, हालत उसकी खस्ता है, अपने दोनों हाथों को आसमान की तरफ उठाता है ये लंबा सफर करने वाला मुसाफिर और कहता है या रब्बी ए मेरे रब। हालत क्या है इसकी? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इसका खाना हराम का है, इसका पीना हराम का है, इसके कपड़े हराम के हैं, इसकी परवरिश हराम कमाई से की गई, तो अल्लाह कैसे इसकी दुआ कबूल करेगा? हदीस खत्म हुई, अकल हराम की मदिम्मत इस हदीस से मालूम होती। तो हराम कमाई से अपने आप को बचाना, आम तौर पर क्या जहन है कि भाई पैसा आना, मर्द का भी औरत का भी, घर में इनकम बढ़ाना, ठीक है, पैसा आना किस रास्ते से आ रहा है इसकी फिक्र कम करते हैं लोग। आम तौर पर क्या, जल्दी करोड़पति बन जाना, जल्दी लखपति पहले बोलते थे, अब गया लखपति का, अब जल्दी करोड़पति बन जाना, जल्दी वो जमीन लोगों की है उस पर कब्जा कर लो, इधर करो ऐसे करो, वो कुछ भी गड़बड़ करो, धोखा दो लोगों को, खियानतें करो, हराम तो हराम बेचो, झूठ बोलो, कुछ भी करो, पैसे जल्दी ज्यादा आना और क्या होना, जल्दी करोड़पति बन जाना, जल्दी करोड़पति बन जाना। क्यों? समझा जाता है ये कि पैसा ही सब कुछ है, और इसके बारे में मैंने बता दिया, याद है ना कारून, बताया था ना यहां इन्ना कारून काना मिन कौमी मूसा, उसका वाक्य बता दिया था मैंने। तो ईमान और अमल सालेह असल चीज है जिससे इंसान को सुकून मिलता है, दुनिया कामयाब होती है, आखिरत भी उसकी समर जाती है, इंशाल्लाह जन्नत का मुस्तकबिल है। पैसा सिर्फ जरूरत की चीज है, उसको जरूरत के हद तक रखना, ये बताया था ना अल्फाज में, लिहाजा पैसे के पीछे भागा नहीं जाए, पैसे अगर कमाना है जो जरूरत है जितना है तो हलाल रास्ते से कमाओ, हलाल रास्ते पर खर्च करो, अल्लाह आपके पैसों में बरकत देगा इंशाल्लाह। जैसे मस्जिद के लिए जिन लोगों ने पैसा दिया है, जिन औरतों ने सोना दिया है मस्जिद के लिए हलाल, ये सबसे बेहतरीन रास्ता है जिस पर पैसा खर्च किया जाए, क्योंकि अल्लाह के घर तो इससे क्या होता है, पैसे में बरकत होती है, पैसे में बरकत होती है। चलिए, इसी तरीके से यतीम का माल खाना, सूद खाना, ये सूद खाना हराम है, यतीम का माल खाना, रिश्वत खाना, ये सब चीजें हराम है, या मुश्तबा चीजें हैं, डाउटफुल चीजें, नहीं मालूम भाई हलाल है कि हराम है, नहीं मालूम है, उसको भी छोड़ देना। क्यों? नसाई और तिर्मिदी की सही हदीस से नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया दा मा युरीबुक इला मा ला युरीबुक, जिन चीजों में शक व शुबा पड़ जाता है उनको तुम छोड़ दो, उनको तुम छोड़ दो। इसी तरीके से मुश्तबा चीजों में यानी जिनमें शक है कि पता नहीं हलाल है या हराम है, उसको छोड़ने के सिलसिले में वो लंबी सही बुखारी मुस्लिम की हदीस भी है जो जिसमें नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नल हलाल, बड़ी जबरदस्त हदीस है, लंबी हदीस, इन्नल हलाल बय्यिनुन वल हराम बय्यिनुन व बैनहुमा उमूरुन मुश्तबिहात ला यअलमुहुन कसीरुन मिनन नास फमन इत्तक़ा शुबहात फ़क़द इस्तबरा लिदीनिही व इर्दिही इला आखिर अल हदीस। हलाल चीजें वाज़ह हैं, हराम चीजें बेशक वाज़ह हैं, अब इन दोनों के दरमियान कुछ चीजें मुश्तबा हैं, मुश्तबा यानी डाउटफुल, मुश्तबा शुबा वाले, क्या वो हलाल में से हैं क्या हराम में से, अक्सर लोग उसको नहीं जानते, अक्सर लोग नहीं जानते, मतलब कुछ लोग जानते हैं, कौन है वो, अहले इल्म, उनको मालूम है ये दरमियान जो मुश्तबा चीजें ये हलाल में से या हराम में से। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो उन मुश्तबा, अब हलाल करना हराम से बचना वो तो क्लियर है,
जो क्लियर नहीं है, आवाम को नहीं मालूम कि ये हराम में से हलाल में से है, उनसे बचना, उनसे भी बचना। जो उनसे बच जाए उसने अपने दीन की हिफाजत कर, अपने दीन को बचा लिया, अपनी इज्जत को बचा लिया। ठीक है, तो ये जहन में रखें, लंबी हदीस है, उसमें मिसाल भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। इसके बाद तो आराम चीजों से बचेंगे। ये जो पढ़े, ये जो इस्लामी अखलाक बताया जा रहा है, ये किसके लिए है? हमारे लिए, हम अमल करेंगे उस पर। हाँ, इसीलिए भाई हम मुसलमान है ना, अच्छे अखलाक करना है, जन्नत में महल चाहिए, नबी अलैहिस्सलाम भी हदीस है पढ़े थे ना कि तुम मेरे करीब जन्नत में मेरे करीब कौन होगा? जिसके अखलाक सबसे अच्छे होंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो क्या हम नहीं चाहते कि नबी सल्लम के साथ जन्नत में करीब रहें, साथ रहें नबी सल्लम की? सुभान अल्लाह, हर उम्मत ही चाहता है। तो फिर अखलाक को अच्छे करना है, ये सारी चीजें अपने अंदर पैदा करना है, क्योंकि सुनकर अमल करने वाले बनना। कैसे? जैसे वो बताया था मैमून बिन महरान रहमतुल्लाह का कौल, में नहीं बताया था, सुनकर अमल करने वाले। कैसे? मैमून इब्ने महरान रहमतुल्लाह अलैह, ठीक है, मैमून इब्ने महरान रहमतुल्लाह अलैह दस्तरखान पर अपने घर में बैठे हुए थे, घर में लौंडी थी उनकी, लौंडी से तलब किया कि लाओ खाने की चीज, वो लेकर आई तो सालन गिर गया उनके ऊपर गलती से, उसके हाथ से क्या हुआ, सालन उनके ऊपर गिर गया। पलटकर उसको देखा, उस समय गुस्सा आ गया, उसने फौरन आयत पढ़ी, वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिन। क्या है तर्जमा इसका? गुस्से को पीने वाले, लोगों को माफ करने वाले, अल्लाह ताला ऐसे एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। तो हजरत महमूद इब्ने महरान रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैंने अपने गुस्से को पी लिया, आयत सुनी लौंडी से और फौरन कहा, मैंने अपने गुस्से को पी लिया और मैंने तुझे माफ कर दिया और जा तुझे याद है, मैं तुझे एहसान करता हूं, वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिन। क्या ख्याल है? इससे कई बातें मालूम होती हैं। क्या? बेटे यहां बातें करने नहीं बिठाए, बात नहीं करना ममनू बोल, मालूम क्या प्रोहिबिटेड। हाँ मुझे सुनना बेटे, बात मत करो, आप सुनो दर्स, जज़ाकअल्लाह खैर, अच्छा बच्चा है ना, गुड बाय, अच्छा बच्चा, सुनना अच्छा बच्चा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या, इससे एक चीज क्या मालूम होती है? पहली चीज, घर में काम करने वाले को भी आयत याद थी, लौंडी भाई उसको भी कुरान याद था। हमको कितना याद है कुरान, कितना याद है, सोचिए, अपने आप से सवाल कीजिए। वो बचपन में मौल साहब आते थे, याद नहीं है भाई, उन्होंने 6 सूरतें याद दिलाए थे, वही याद है। ये है कुरान से हमारा ताल्लुक, बचपन में जो सूरतें याद किए थे वही, बाकी की जिंदगी के हर शोबे में तरक्की हो गई हमारे पास। जैसे बचपन में था, बचपन में एक फोन भी नहीं था मेरे पास, 1 रुपया 2 रुपये रहते थे, आज 1000-2000 रुपये जेब में एनी टाइम मिलेंगे आप, 1000 रुपये निकाल के बता सको। पहले बचपन में 2 रुपये थे, 1 रुपया रहता था, आगे बढ़े ना, बचपन में गाड़ी नहीं थी, ना साइकिल थी ना गाड़ी थी, आज 4-व्हीलर है। बचपन में किसी चीज का मालिक नहीं था, आज मैं प्लॉट्स का मालिक हूं। हर चीज में आगे, कुरान बचपन का जो बचपन का था, आज जवानी बुढ़ापे में वही कुरान है जो बचपन, ये अल्लाह की किताब के साथ हमारा ताल्लुक है। अल्लाह माफ करे हम लोगों को, वही 6 सूरतें याद है बचपन की, कोई आए थे। और चलो और आगे याद करेंगे, रमजान पे, रमजान हर साल आ रहा जा रहा, चलो बैठेंगे कुछ और सूरतें याद कर लेंगे, आधा पारा याद कर लेंगे, कुछ आयतें याद कर लेंगे कुरान मजीद की। यहां घर की लौंडी किसको बोलते हैं मालूम है? काम करने वाली, वो कोई पढ़ी लिखी एजुकेटेड नहीं होती है, वो सो कॉल्ड एजुकेटेड नहीं होती है, वो इलिटरेट होती है। जाल उसको कुरान याद है, तर्जमा भी मालूम, तफसीर भी मालूम, इसीलिए जब देखी कि हो गए आयत पढ़ दी। और वो बकरियां चराने वाली औरत जिनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी आकर कहते हैं कि मेरे पास एक लौंडी है जो बकरियां चराती है मेरी, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बुलाकर सवाल किए ना, दो क्या अल्लाह कहां है, एक सवाल, दूसरा सवाल मैं कौन हूं। बकरियां चराने वाली औरत ने पहले सवाल का जवाब दिया, अल्लाह ऊपर है आसमानों में,
दूसरे सवाल का जवाब दिया अंतर रसूलुल्लाह, आप अल्लाह के रसूल हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके ईमान की गवाही देकर सहाबी को फरमाया कि आजाद कर दो, आतिकहा फइन्नहा मुमिना, इस औरत को आजाद कर दो, ये ईमान वाली औरत है। बकरियां चराने वाली औरत एजुकेटेड, उसका अकीदा सही था अल्लाह के बारे में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। आज एमकॉम कर ले बच्ची, कहती अल्लाह हर जगह है सर, क्या बोलती, यह है फर्क। वहां क्या था, पूरे मदीना में सहाबा के अकीदे, वो काम करने वाले भी ऐसे लोगों के साथ रहते थे, ये बकरी चराने वाली उन लोगों के साथ रहती थी जिनके अकीदे राशिख थे, मजबूत थे, हमारे जैसे नहीं। हमारे अकीदों को बिगाड़ने की दुश्मनान इस्लाम ने हर मुमकिन कोशिश की, हमारे अकीदे बिगड़ गए, बहुत अकीदे की खराबियां आज उम्मत में हैं, अब उसकी इस्लाह की सख्त जरूरत है। पढ़े लिखे लोगों का अकीदा भी खराब है, जब तो वहां अनपढ़ लोगों का ही अकीदा था। इसीलिए तस्हीहुल अकीदा एक पहली दावत होनी चाहिए कि अकायद की इस्लाह, लोगों को बताया जाए कि सही अकीदा क्या है, जैसे अल्लाह कहां है, अल्लाह की अजमत क्या है, अल्लाह का हक क्या है, नबी ससम पर ईमान लाने का मतलब क्या है, रसूल सल्लम का हक ऐसे उम्मत या बतौर उम्मत हम लोगों पर क्या होता है वगैरह। चलिए, तो दूसरी चीज क्या मालूम हुई, सुनकर अमल करने का जज्बा देखिए। लौंडी ने जब आयत पढ़ी तो मैमून बिन महरान रहमतुल्लाह अलैह ने फौरन अमल किया आयत सुनकर, वल कादिमीन अल गैज़, गुस्से को पीने वाले, मैं गुस्से को पी लिया, गुस्सा आ रहा था, अभी सालन गिर गया, गुस्सा आ जाता ना, पी लिया मैं गुस्से। वल आफीन अनिन्नास, लोगों को माफ करने वाले, ये भी अच्छे अखलाक में से सब, मैं माफ कर दिया। अल्लाह ताला एहसान करने वालों को पसंद करता है, जा मैंने एहसान किया कि तू आजाद है आज। ये थे जज्बे अमल। इसीलिए सलफ कहते हैं कि सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन 10 आयतें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनते थे, याद करते थे, समझते थे, अमल करते थे। आज हम सुन रहे हैं तो इस पर हम अमल करेंगे इंशाअल्लाह, क्योंकि असल अमल है ना। आगे फरमाते हैं मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह, हुस्नुल जिवार, पड़ोसी, अच्छे पड़ोसी या पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक करना, ये भी क्या है, इस्लामी अखलाक में से है। अल्लाह ताला ने फरमाया, कुरान की आयत है सूरह निसा की, वअबुदुल्लाहा वला तुशरिकु बिही शैआ वबिल वालिदैनि इहसाना वबिदिल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीनि वल जारि दिल क़ुरबा वल जारि जुनुब वस्साहिबि बिल जंब वबनिस समी, लंबी आयत है 36 नंबर की, हालांकि नंबर कोई जरूरी नहीं है बताना वैसे। तो इस आयत में जो है अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारी चीज़ों का हुक्म दिया है, पहले इबादत का, फिर शिर्क से मना किया, फिर माँ बाप का, फिर रिश्तेदारों का और यतीमों का, फिर मिस्कीनों का और पड़ोसियों का, वल जारी, जार यानि पड़ोसी, हमारे जो पड़ोसी होते हैं। किसका हुक्म दिया अल्लाह ने, उठो बेटे, उठिए, उठो बेटे, उठिए। अल्लाह ने किसका हक अदा करने का हुक्म दिया कुरान में, यहां बात कर रहे थे, बैठिए। अल्लाह तबारक व ताला ने पड़ोसियों का हक अदा करने का हुक्म दिया, वल जार, ठीक है। चलिए, अल्लामा कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इस आयत की तफसीर में, अल वसातु बिल जारी मामूरुन बिहा मंदूबुन इलैहा मुस्लिमन काना औ काफिरन वहुवा सही। सही कौल इस आयत की तफसीर में यह है, अल्लामा कुर्तुबी, इमाम कुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह, जो इनकी तफसीर कुर्तुबी मशहूर है, इमाम कुर्तुबी मुफस्सिर हैं, कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में पड़ोसियों का हक अदा करने का हुक्म दिया है उमूमी तौर पर, लिहाजा मुसलमान पड़ोसी हो या काफिर पड़ोसी हो उसके साथ अच्छा बर्ताव किया जाएगा। आपके पड़ोस में कोई मुसलमान रहता हो या आपके पड़ोस में कोई हिंदू रहते हैं, आप उनके साथ करेंगे अच्छा, क्या करेंगे अच्छा, ये नहीं बोलेंगे गैर कौम है इसको मैं सताता हूं तकलीफ देता हूं, नहीं, ठीक है, पड़ोसी है, पड़ोसी के साथ हुस्न सलूक। और नबी अलैहिस्सलाम की हदीसें मौजूद हैं इस सिलसिले में, आपने फरमाया कुन वरेअन तकुन अबदुन्नास, तुम अल्लाह से डरते रहो सबसे ज्यादा इबादत गुजार बंदे तुम बन जाओगे, वकुन कनिअन तकुन अशकरुन्नास, तुम किनात पसंद यानी थोड़े पर, किनात के थोड़े पर इक्तफा करने वाले, थोड़ी का थोड़ा काफी है बस, मुख्तसर जिंदगी, तो तुम अल्लाह के लोगों में सबसे ज्यादा शुक्रगुजार बंदे बन जाओगे। वह अहिब लिन्नास मा तुहिब लिनफ्सिका तकुन मुमिना,
अपने लिए जो पसंद करते हो अपने मोमिन भाइयों और बहनों के लिए वो पसंद करो तो तुम मोमिन बन जाओगे। वह अहसिन मुजावरत मन जावरा का तकुन मुस्लिमा, और जो लोग तुम्हारे पड़ोस में रहते हैं उनके साथ अच्छा बर्ताव यानी अच्छा बिहेवियर अच्छे अखलाक से रहो, तकुन मुस्लिमा तुम पक्के मुसलमान बन जाओगे। इस हदीस को इब्ने माजा ने रिवायत किया और अबू याला रहमतुल्लाह ने भी और अबू नईम ने अपनी किताब हलिया में हसन सनद से हदीस को रिवायत किया। जिस हदीस से ये बात मालूम होती है कि पड़ोसियों का हक अदा करना ये इस्लामी तालीमात में से है, इस्लामी अहकाम में से। इसी तरीके से बुखारी मुस्लिम की एक ऐसी हदीस मैं आपको बताने जा रहा हूं जिस हदीस को अगर आप सुनेंगे तो आपको यकीनन ताज्जुब तो होगा कि इस्लाम में इतना ज्यादा पड़ोसियों का ख्याल करने का हुक्म दिया गया। सुनते हदीस, हदीस किसकी है रिवायत, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ما زال جبرائيل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه, متفق عليه, सही बुखारी से मुस्लिम की हदीस। रसूलुल्लाह सल्लम फरमाते हैं जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुसलसल मुसलसल मालूम कंटिन्यू कंटिन्यू बराबर मुझे पड़ोसी के बारे में वसीयत करते रहे यहां तक कि मैं ये समझा कि कहीं ये ना कह दें कि ये तुम्हारे माल का वारिस भी होगा। और कीजिए हदीस, जबरदस्त हदीस। क्या हदीस है, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वसीयत फरमाई किसको, नबी सल्लम को। नबी सल्लम के लिए जो वसीयत है वो उम्मत के लिए भी है, इल्ला एक खसूसियत की कोई दलील मौजूद, ठीक है। क्या वसीयत, पड़ोसी का ख्याल करो पड़ोसी का ख्याल करो, इतना बोले नबी सल्लम की हदीस पर गौर कीजिए, मैं ये समझा ये भी कह देंगे शायद कि ये आपके माल का वारिस भी बनेगा। माल के वारिस कौन बनते हैं, पड़ोसी, कौन, दोस्त, हेलो यार, माँ बाप, बीवी, भाई बहन, बच्चे, ठीक है, वारिस वो जिन जिनसे रिश्ता है आपका, रिश्तेदार वारिस बनते हैं, पड़ोसी वारिस नहीं होता है। लेकिन इस हदीस पर गौर करने से पड़ोसी की अहमियत मालूम होती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीयत की गई कि पड़ोसियों के साथ अच्छा सुलूक करो। हमारा हाल क्या है, सोना ने चैन से, भूखे रहो तड़पते रहो, हम मस्त लाइफ में चीखो पुकार, पड़ोस में सो रहे हैं लोग, बच्चे हैं, माजूर हैं, औरतें हैं, बूढ़े लोग हैं, चीख चिल्लाना, इससे तकलीफ होती है नहीं होती, होती है, तकलीफ देते हैं, या पड़ोसियों में जो है कचरा डाल देना नौजबिला अपने आप को अपने घर, और खूब खा रहे हैं गोश्त मटन पता नहीं चिकन तीतर बटेर और भी मुर्गी उर्गी मुर्गम सब कुछ आए, वहाँ बाजू क्या हाल है पता ही नहीं है इनको, खबर ही नहीं है पड़ोसी के, पड़ोसी कुछ खा रहा है कि नहीं खा रहा है, उसके घर का हाल भी नहीं मालूम है हमारे, यह हाल हमारा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस है, जब तुम मरक पकाओ तो पानी ज्यादा डाल दो, जब तुम मरक पकाओ तो पानी ज्यादा डाल दो, फिर देखो तुम्हारे घर के अतराफ में जो पड़ोसी हैं उनके साथ भलाई करो। मरक मालूम, मरक क्या, मरक यहां का सालन कौन सा, तुरई और कद्दू मिला के जो पकाते हैं, नहीं सच बोलना इस्लामी अखलाक में से, कौन से मिसाले को मरक बोलते हैं, नहीं मालूम तो ना, को मालूम बोलो बेटे, सामने बैठ के कहीं परेशान कर रहे, नहीं मालूम बोलो, आपको कैसा मालूम कौन बोले मरक, कोई किसी भी सालन को बोलते बोल के, सालन को मरक बोलते बोल के कौन बोले? से सुने कहां से बोल रहे आप, सोचा मैं सालन बोल दूंगा बोल के, सालन में पानी बोलते, दिमाग नक्को पहले परेशान है हम लोग दावत में, दिमाग से दावत दे रहा, दिमाग से लॉजिक का बता रहा, लॉजिक से दावत दे रहा, लॉजिक से वो चीज़ें पहले परेशान है, बहुत काम करना है उन लोगों से ना, आप एक्स्ट्रा नहीं बर्दाश्त कर सकते। मरक उसको नहीं बोलते हैं, मरक किसको बोलते हैं, मरक को यहाँ मरक बोलते हैं ना भाई, हदीस में लफ्ज आया है मरक, ये अरबी गजा है, अरबी डिश है, किसको मालूम बोलिए, अरब है ना यहाँ बैठे हुए कुछ, की हड्डियों को मरक बोलते हैं, गोश्त का शोरबा, गोश्त का जो शोरबा बनता है ना
उसको क्या बोलते हैं, मरक, मरक नबी सलम के जमाने में खाया गया। ये देखिए नाम गड़बड़ है यहां, उसमें मत जाना। हदीस में जो मरक है जरूरी नहीं है कि हम जो मरक खाते हैं, हमारे पास तो कई किस्म के रहते हैं। गोश्त के शोरबे को, गोश्त पकाते हैं ना तो उसका शोरबा निकलता है नहीं, उसको मरक कहते हैं। सऊदीया जाए कभी तो बोले मरक पी, मरक चाहिए, होटल में जाके बोलिए लाके दे तो देखो। गए कभी मरक, मरक पिए? जैसे बहुत सारे हैं, आइए मैं पिलाता हूँ इंशाल्लाह, मैं पी लाऊं, खत्म ही मसला ना, मैं तो हूं जिद्दा। नहीं, अगर आप जिद्दा ने रियाद वगैरह जाते हैं, जिद्दा नहीं आते तो आप बोलिए होटल में जाके मरक दो बल्कि। वो हदीस पढ़े थे वहां मस्जिद इबादुर रहमान में, जरा मरक देखिए, गोश्त का शोरबा बहुत लजीज होता, बहुत ताकतवर होता। तो उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं, अच्छा ये नाम क्या है बिगड़े हुए बाल, जैसा क्या है घावा किसको बोलते हैं, जिसमें दूध डालते हैं उसको घावा बोलते हैं, दूध का घावा हो दश नहीं। हाँ भाई बुरा सुन, मैं भी जाबरी हूं, अम्मा भी जाबरी, बाबा भी जाबरी, बेफिक्र नहीं, हमको मालूम है मतलब ये सुन। गाहवा, गाहवा किसको कहते हैं, पानी के साथ उसकी एक घावी की बुकनी होती है जो डिफरेंट टाइप्स की होती है, उसको मिलाना गर्म पानी में, उसको मिलाते हैं, उसको बोलते हैं घावा। दूध डाले तो घावा होता ही नहीं भाई, वो मंदी किसको बोलते, परेशान नहीं होना वैसे। हाँ मंदी किसको बोलते, हैदराबाद में एक मंदी खिला दो मेरे को बस, खिला सकते आप नहीं। देखो बच्चा क्यों नहीं बोल रहा, क्योंकि शायद जिद्दा गया होगा बच्चा। मंदी है ना भाई, मंदी है हैदराबाद में कहीं, मंदी एक अलग डिश है भाई, खाना मंदी, मंदी को पकाने का एक तरीका होता है कहने का, उसका एक खास तरीका होता है, उसको मंदी बोलते हैं। नाम दे देने से कुछ भी नहीं होता, हम भी सही, हम भी सही बोले तो सब दावा करते ना, हम लोग सही हैं, हम लोग हक पर हैं, बोलने से कुछ नहीं होता है। तो घावा एक अलग चीज है, मंदी एक अलग, उसको जमीन के अंदर पकाया जाता है, उसका खास तरीका है पकाने का, जो जो है हवारिम जो है अरबस्तान में जो है अपने होटलों में बनाते हैं उसको, लहम मंदी, दजाज मंदी होती है वो। ये नहीं जो जिसको कप्से की शक्ल का तकरीबन होता है, जिसको जो है नाम मंदी का दिया जाता है, शहर में कहीं मंदी नहीं बनती, ये सुन लीजिए, नाम दे दिए लोग मंदी हो, चलो मंदी मंदी, होटल वाले परेशान। तो वैसे यहां मरक जो आया है हदीस में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम मरक पकाओ, यानी वही गोश्त का शोरबा, फअक्थिर माअहा, उसमें पानी ज्यादा डाल दो। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पड़ोसियों का ख्याल करने का हुक्म दिया, क्या करो पानी ज्यादा डाल दो, फिर देखो कि तुम्हारे पड़ोस में कौन है, उनको जाके दे दो, हेलो भाई मरक आप भी पियो, हम भी पीते, आप भी पियो। पड़ोसियों का ख्याल करने का हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, हमारा हाल क्या है, सब खुद खाते हैं, पड़ोसियों का कोई ख्याल नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि हमारे पड़ोस में कोई भूखा भाई है, कोई बहन परेशान है, कोई बेवा है, ख्याल करें। ये इस्लामी तालीम है भाई, आप देखिए ऐसा कीजिए, देखिए इस्लामी अखलाक पर अमल कीजिए, लोग देखकर इस्लाम कबूल करेंगे, दावत देने की जरूरत नहीं है इंशाल्लाह, बगैर दावत के आपको देखकर ये क्या कर रहे हैं आप, कहां से, ये हमारे दीन का हुक्म है। अरे कौन सा दीन है, ये इस्लाम है, मैं भी पढ़ता हूं इस्लाम, मुझे भी इस्लाम में ला दीजिए आप, ठीक है। अखलाक बहुत चीज है। इसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सही इब्न हिब्बान में आई है, सही सनद से, नबी अलैहिस्सलाम ने उस हदीस में जो सईद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया चार चीजें सआदतमंद हैं, सआदतमंदी नेकबख्ती, सआदतमंदी चार चीजों में है, नेक बीवी, सुनना जिनकी शादियां नहीं हुए, नेक बीवी, कुशादा घर, अच्छा पड़ोसी और आराम की सवारी। ये चार चीजें क्या है, सआदतमंदी में से है, समझ में है? उसमें मौजू से मुताल क्या है, अच्छा पड़ोसी। इसीलिए अरब एक जुमला बोलते हैं, अल जार कबल दार, क्या बोलते हैं, ये हदीस नहीं है, फिर बोला आप उस दिन हदीस बोले थे ना, बोलकर नहीं हदीस नहीं है, ये रिकॉर्डिंग होती है, अच्छी चीज है सबसे बड़ी। कहीं कल बोले थे आप, बोलते कहा है, कहां बोले, नहीं बोले, आप सुने वैसा, ये अरबी का एक जुमला है, क्या, अल जार कबल दार, अल जार यानी पड़ोसी, कबल यानी पहले, बिफोर, अद्दार यानी घर, शाबाश, घर से पहले पड़ोसी, घर जहां बनाना है पहले देखना पड़ोसियां कौन है, मस्जिद है क्या, मस्जिद घर, यहां देखिए मस्जिद बादुर रहमान है, घर लीजिए, बनाइए घर, मस्जिद के पास अतराफ में लीजिए, कहीं जमीन हो, क्यों, अल्लाह के घर के करीब, अच्छा मस्जिद के पड़ोस में रहना है, अजान की आवाज, दर्स, दीन की बातें करीब, समझ में आ रहा है बात, बात समझ में आ रही है, पड़ोसी को देखना बहुत जरूरी है,
बहरहाल इसमें कोई शक नहीं है कि इस्लाम ने इसकी तालीम दी है और ये अच्छे अखलाक में से है कि अच्छे पड़ोसी आप बने और आपके पड़ोसियों के साथ आप अच्छा सुलूक करें। इसी तरीके से मुसाअदतु ذوي الحاجة حسب الطاقة, अपनी ताकत के एतबार से जितना आपसे हो सकता है ज़रूरतमंदों की मदद करना, बहुत प्यारी चीज़ है भाई। ज़रूरतमंद किसी को कहीं जाना है, गाड़ी में छोड़ दे रहे उसको, वो कुछ पैसे चाहिए आप दे रहे, किसी को खाने का प्रॉब्लम है आप राशन डाल रहे घर में, बीमार हैं मम्मी अब पैसे नहीं है इलाज के, आप उनका इलाज करा दे रहे। इतने प्यारे सोशल वर्क बोलते उसको इस्लामिक नाम इस्लामिक सर्विसेज है भैया, अल्लाह ने हुक्म दिया है इसका, और ये इतनी प्यारी चीज है आपको अंदाजा नहीं। और इसके मुताबिक कुछ हदीसें सुनिए। नंबर एक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वल्लाह फी औन अल-अब्द मा कान अल-अब्द फी औन अखी, जब तक एक इंसान अपने भाई की मदद में रहता है अल्लाह ताला उसकी मदद में रहता है। हम में से कौन है जिसको अल्लाह की मदद की जरूरत नहीं है? हम अल्लाह की मदद के महताज हैं, सही है ना? हम सबको अल्लाह की नुसरत अल्लाह की मदद चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आप जब तक अपने भाई की मदद में रहोगे अल्लाह आपकी मदद में रहेगा। हम मामूली समझ जाए इसको, हम मदद करें ज्यादा से ज्यादा जो हो सकता है। मदद कैसी, जरूरत कैसे, मैंने कहा तीन चार मिसालें, किसी को पहुंचाना है पैसों के जरिए मदद, अपना टाइम देकर मदद करना, मुख्तलिफ तरीकों से, किसी का इलाज करा कि किसी को कुछ चाहिए आप लाके दे दे रहे उसको। मदद कई शक्ल की होती है, मदद कई शक्ल की होती है। किसी का कर्जा है आप उसका कर्जा पे कर दे रहे, वो भी मदद है। ठीक है, स्कूल में पढ़ना चाहता है फीस नहीं है, मदरसे में पढ़ना चाहता है पैसे नहीं है, आप उसकी कफालत ले ले रहे आप, ये भी मदद है। मदद डिफरेंट टाइप की होती है। वल्लाही इसमें जो लुत्फ मिलेगा और आपको अंदाजा नहीं है, आप जिसकी मदद करेंगे उसके दिल से कैसी दुआ निकलेगी मालूम आपको? थोड़ी देर के लिए सुन लो, आप पता नहीं कहां हैं, आपने किसी की मदद कर दी, वो आदमी हाथ उठाकर कहता है, एक भूखे को आपने खाना खिलाया, एक प्यासे को आपने पानी पिलाया, किसी जरूरतमंद की जरूरत आपने पूरी कर दी, हाथ उठाकर दिल से अल्लाह से आपके लिए जो दुआ करता है वो आप सुनेंगे तो पूरी जिंदगी लोगों की मदद में लगा देंगे। ए अल्लाह, एक आदमी प्रॉब्लम में था, उसका प्रॉब्लम सॉल्व किया आपने, उसकी मुश्किल दूर की आपने, अल्लाह अकबर, उसकी दुआ जो दिल से निकलेगी अल्लाह अकबर, अल्लाह जरूर उसको कबूल करेगा। और यहां हदीस में क्या फरमाते हैं, अल्लाह मदद करता रहता है जब तक आप उसकी मदद में लगे हुए हैं। और सुनिए दूसरी हदीस, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वही माना है तकरीबन, मन काना फी हाजति अखी कान अल्लाहु फी हाजति, जो अपने भाई की हाजत में रहता है अल्लाह उसकी हाजत में रहता है। हाजत यानी जरूरत, काम, आप अपने भाई के काम में लगे हुए हैं, उसका काम निपटाना है, अल्लाह ताला आपका काम बनाता रहता है। और इससे बढ़कर एक और एक हदीस, वो तो सुनाना सुनाना हदीस, इस जगह तो जरूर सुनाना वो हदीस। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, एक महीना मेरी मस्जिद में मैं एतिकाफ में बैठूं, एक महीना मैं मेरी मस्जिद में एतिकाफ के लिए बैठूं, इससे ज्यादा बेहतर है कि मैं अपने किसी भाई के काम के लिए निकलूं, यहां तक कि उसका काम हो जाए। समझ में आ रही है हदीस? एतिकाफ की फजीलत मालूम, एतिकाफ के मसाइल आने वाले हैं आगे इंशाल्लाह, आज के मसले में हम बताते जाएंगे आपको कुछ कुछ ना कुछ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस क्या है, एतिकाफ मैं अपनी मस्जिद में एक महीना बैठूं, इससे ज्यादा अफजल मेरे नजदीक यह है कि मैं अपने किसी मुसलमान भाई के काम के लिए निकलूं, चलूं उसके साथ, यहां तक कि उसका काम हो जाए। और एक हदीस भी सुन लीजिए, नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया, और यह भी सही हदीस है, सारी हदीसें सही हैं, ज़ईफ हदीस नहीं बोलना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, लोगों में सबसे महबूब बंदा अल्लाह ताला के नजदीक कौन है? मन अहब्बुन नास इलल्लाह, अल्लाह के नजदीक सबसे महबूब बंदा कि अल्लाह ताला उससे बहुत मोहब्बत करता है, कौन है वो? अहब, अकबर, अफदल, इसमें तफजील का सिला, सबसे महबूब शख्स। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अनफअहुम लिइबादिल्लाह, बंदों के ज्यादा काम में जो आता है, लोगों के काम में जो ज्यादा आता है
वो अल्लाह ताला के नजदीक सबसे ज्यादा महबूब अमल, महबूब बंदा। इसी हदीस में और एक सवाल किया गया, कौन सा अमल अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा पसंदीदा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो खुशी जो आप अपने भाई की जिंदगी में पैदा करते हैं, सुरूर, खुश करते हैं अपने भाई को, उसका काम बनाकर, वो परेशान था, उसको सबर, किसी भी तरीके से हलाल रास्ते से अपने भाई को आप खुश करते हैं, ये अमल अल्लाह ताला के नजदीक बहुत महबूब है। तो क्यों ना हो कि हम इन हदीसों को जब सुन रहे हैं तो इस पर जरूर अमल करें। ये भी बोलना पड़ता भाई, हदीस क्या हदीस है, देखिए कितना बड़ा अजर है। देखिए अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अस्साई अलल अरमला والمسكين مجاهد في سبيل الله واحسبه قال وكالقائم لا يفطر وكالصائم لا يفطر رواه البخاري ومسلم। نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بیواؤں اور مسکینوں کے جو لیے دوڑتا ہے, بیواؤں اور مسکینوں کے لیے جو ان کے کام بنانے کے لیے دوڑتا رہتا ہے, محنت کرتا ہے, کوشش کرتا ہے ان کے کام ہو جائیں, ان کی مدد میں لگا رہتا ہے, بیواؤں کی اور مسکینوں کی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے راستے میں جو جہاد کر رہا ہے اس کے برابر اجر ملتا ہے اس کو۔ اور صحابی کہتے ہیں مجھے یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا, اس کھڑے ہو کر نماز پڑھنے والے کے برابر اجر ملتا ہے جو اپنی نماز کو توڑتا نہیں ہے, اور اس روزے دار کے برابر اجر ملتا ہے جو افطار نہیں کرتا, جو بیواؤں اور مسکینوں کی مدد میں رہتا ہے یا ان کے لیے دوڑتا ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ احادیث صحیحہ ہیں جس سے ہمیں اپنے بھائی اور بہنوں کی مدد کی اہمیت اور اس کی فضیلت اور اس کا ثواب قرآن و حدیث کی روشنی میں معلوم ہوا۔ اس کے علاوہ مصنف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اور بھی بہت سارے اخلاق ہیں اسلامی جو کتاب و سنت سے ثابت ہیں, جس کی مشروعیت قرآن و حدیث سے ثابت ہے, لہٰذا ہم کو چاہیے کہ وہ تمام اخلاق اپنے اندر پیدا کریں۔ جیسا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام, جیسا کہ ابھی دوران درس ایک واقعہ میں مہران میمون بن مہران یا مہران ابن میمون ابن مہران میمون ابن مہران رحمۃ اللہ علیہ کو جو ہم نے پیش کیا کہ غصے کو پینے والے یا معاف کرنے والے, یہ سب اچھے اخلاق میں سے, ٹھیک ہے, لہٰذا یہ اسلامی کچھ اخلاق تھے جس کا پاس و لحاظ کرنا چاہیے اور ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر عمل کریں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اسلامی اخلاق کو اپنے اندر پیدا کریں۔